ओके राइट नाउ हम लोग हैं एशियन टाउन में एंड इनको बताया गया कि आगे है मार्केट देन वियतनाम सेकंड टिल टिल नाउ यू आर हेलो तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपको अगर इंटरनेशनल जा रहे होते हो आपको वो बंद हो जाता है If you wanna play with fire If you wanna guide it through hell Baby don't look no farther बातों बातों में टाइम निकल गया पता ही नहीं चला राइट नाउ बीच से वापस आने के बाद हम रेडी वंस अगेन बाहर जाने के लिए अब वी आर प्लानिंग द एशियन टाउन आई गेस इट्स गेटिंग डार्क फिर वी गो टू द मार्केट जो यहाँ का नाइट मार्केट है तो उसके लिए हम लोग जाते हैं Hey guys, thank you so much for tuning back into Harry's World once again. So after Anbang Beach video, it took me a little while to complete this video, and that is completely because of this lockdown. And I really hope you are safe inside your house, maintaining the social distance. So with that being said, शुरू करते हैं आज का वीडियो और जैसा कि आप सब जानते हैं मैं हूँ इस वक्त वियतनाम के सबसे स्पेशल और ब्यूटीफुल टाउन में जिसका नाम है वोंग ताओ सो मार्केट से कुछ 100 मीटर्स की दूरी पर हमने कर दी स्कूटी यहाँ पे पार्क क्योंकि ऑफकोर्स मार्केट के आसपास व्हीकल्स अलाउड नहीं है ओके राइट नाउ हम लोग हैं एशियन टाउन में आगे है मार्केट You can find something worth going. So this is a beautiful river. Just like also peace, music, slow music. You know, काफी अच्छी वाइब है. Sounds good to me. What do we need? Do you want food, master? तो ट्रैवलिंग के दौरान लॉन्ग हेयर्स इज बिट ऑफ अ मेस पर जैसे ही हम लोग मार्केट आए हैं मैंने इसका भी सॉल्यूशन यहाँ देख लिया था तो फिलहाल हम लोग अपनी क्रेविंग्स ख़त्म करने के लिए ले रहे हैं यहाँ पे ये बनाना रोटी जो कि बिल्कुल प्योर वेजिटेरियन फूड है तो ये रोटी का वेट करते वक्त यहाँ पे कुछ ऐसे भी सीन हुए और रोटी के बाद अब बारी थी यहाँ की स्पेशल वियतनामीज आइसक्रीम ट्राई करने की नाक पे पड़ रही थी यू अंडरस्टैंड इंग्लिश नो इंग्लिश Okay, so you will leave this, okay, like this, this much and then, is it? This, yeah, and a bit short here, but you can cut the other. So apparently he charged me around 150,000 dong, जो कि INR में around 400 rupees होते हैं. And to be very honest, इससे अच्छा haircut तो हमारे इंडिया में एक पेड़ के नीचे बैठने वाला भी कर लेगा. So thanks for ruining my hair, जो कि इतने ज़्यादा short कभी नहीं रहे. Thank you. Hi, barber. Hi, आदि हम लोगों ने haircut. सब कुछ है ना अपने पास? तो भाई हेयर कट अपन ने करवा लिए 120 दिए हैं मैंने हेयर कट तो बोल रही थी भाई वगैरह नहीं मसाज आप करवा दो भाई साहब करा रहे हैं अपनी मसाज फुट मसाज उसके दे रहे हैं ये 100 डॉन इट शुड बी अराउंड 300 INR में पैसा है आपके भाई साहब के पास कोई दिक्कत नहीं है पैसा है पैसे की कमी नहीं है गलत
पर यहाँ तो मैं एक ही बात बोलूँगा अगर आपको समझ में नहीं आई तो, बेसिकली वेंकी अपने आप को गार्ड कर रहा है ये चीज़ बोल के ताकि घर पहुँच के मम्मी की उड़ती हुई चप्पल इसको ना पड़े। So you wanna go, my country? What? I don't understand. What did you say? And how about right now? How about me and you, boyfriend? Right now? Yeah. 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 Very, very young. It's okay, like with me. I had my ex-girlfriend, you know ex-girlfriend? She was 28 last year. Oh. It's okay, so never mind. You want Thai log? What? You want Thai log? Thai log? What's Thai log? Thai log. Yeah. You are Thai log. Thai log. I don't know what's that. No. If you can explain me, I can understand. Now, no, you're so young with me. You can give a try. I can try? Yeah. I know. How long stay here? I'm here for 2 days. 2 days? Yeah, tomorrow? Yeah. After tomorrow, I'll go to Da Nang for 1 day and then I'll leave to Hanoi for 4 days. And if we matched, if we boyfriend girlfriend, I'll come again. You don't like young men? Yes. Then what's the problem? No, you're not. You look like 90, trust me. So after eating lots of good food, taking haircut and massage, वक्त हो चला था यहाँ का night market explore करने का. You see sand in your feet, feel the breeze in the summertime, stars in the sky, one dime for the first time, moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean, it's our favorite potion, come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah, no, our days will never end, yeah, no. How much for this? 120. What? 120. I still can't believe जो चीज हम लोग को खरीदनी ही नहीं थी हम उसके लिए bargain कर रहे थे. So I'm still here in this market. I bought this t-shirt and other two. 260,000 dong में ली है हमने एक ये और दो ऐसी similar t-shirt different color में. To the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean, yeah. Dan, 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 smoke, smoke, smoke. Fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink any by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time. तो बेसिकली इस मार्केट में
क्लोथ्स लाल थेन्स एंटीक वियतनामीज़ चीज़ें और साथ में कुछ सी फूड अलॉन्ग विद द वेज फूड देखा जाता है। इस वक्त होगा यहाँ पर रात के 10:30, मार्केट होने वाला है क्लोज और होटल जाते जाते एक बार फिर प्लान बनता है मसाज लेने का। सिंस इट्स अवर 9th डे इन वियतनाम, टायर्डनेस हर घंटे फील हो रही थी और इसलिए ज़रूरी हो रहा था बार बार खुद को रिलैक्स देना। रोटी मोटी खाएंगे तो यहाँ पे बात हो रही थी हमारे डिनर की। और मैं आपको बता दूँ, बीइंग एन इंडियन, आप जब भी अब्रॉड जाते हो देयर इज ऑलवेज एन इशू विद द फूड। सही इंडियन खाना आप ज़रूर मिस करोगे, बट लकीली होयन में एक बहुत ही अच्छा इंडियन रेस्टोरेंट है जिसका नाम है बाबास किचन, एंड ट्रस्ट मी यू विल लव ईच एंड एवरी बाइट ऑफ इट। और अब इस वक्त हम लोग बाबास किचन की तरफ गए तो ज़रूर, बट बिकॉज हम लोग बहुत लेट हो गए थे वो ऑलरेडी क्लोज हो चुका था, इसलिए हम लोगों ने एक दूसरी जगह देखी एक नॉर्मल वेज पिज़्ज़ा खाने के लिए जो कि मेरे होटल के बहुत करीब था। एंड नाउ आई रेट दैट पिज़्ज़ा 5 out of 10 एंड विद दैट आई कॉल इट अ डे फॉर नाउ। नेक्स्ट वीडियो में आपको टूर दूंगा होयन के पूरे एशियन टाउन का, और उसी के साथ साथ ऑन द सेम डे हम लोग जाएंगे वापस दानांग, क्योंकि उसके अगले दिन हम लोग को पकड़नी अपनी फ्लाइट जो जाएगी हनोई। सो देयर इज मच मोर कमिंग अप नेक्स्ट। आई होप यू एंजॉयड वॉचिंग द वीडियो, एंड इफ यू डिड प्लीज हिट द लाइक बटन, पुट सम कॉमेंट्स, शेयर विद योर फ्रेंड्स, एंड आई विल सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो।